So hey guys, welcome back in the channel. I am the Sumit and welcome back in the new video of Pro Gamer Sumit Gaming YouTube channel. So guys, आज मैं आप सभी के सामने एक चैलेंज कर रहा हूँ जो कि मेरे फ्रेंड्स मुझे बार बार कह रहे थे कि सुमित भाई ये कर दो, सुमित भाई वो करो, ठीक है गाइज। सो मैं आज करने वाला हूँ आप सभी के लिए एक चैलेंज। सो गाइज वो चैलेंज होने वाला है क्लैश स्क्वाड में ओनली शॉटगन चैलेंज, ठीक है गाइज। ओनली शॉटगन चैलेंज जो कि भारी मात्रा में शॉर्ट रेंज में चलती है। शॉटगन में मैं सिर्फ M18-7 और क्या भाई ओके ये शॉटगन में मैं M18-7 और सिर्फ और दो M10 ही ले सकता हूँ, ठीक है गाइस। तो हम लोग खेलेंगे रैंडम प्लेयर्स के साथ। सो जितने बंदे वीडियो में नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दे, ठीक है गाइस। आप लोग जितने भी बंदे नए आए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। चलो चलो मैच स्टार्ट हो गया है गाइस अब। तो गाइस फर्स्ट राउंड में तो मैं सिर्फ फिस्ट से ही खेलूँगा बिकॉज यो व्हाट लाइफ है गाइस। वो देखो गाइस मेरा थोड़ा सा नेट लैग करेगा तो कोऑपरेट कर लेना बिकॉज पब्लिक कोऑपरेट करेगी। अबे यार वहाँ चला भी गया गाइस, तब भी हो गया। चलो पहले राउंड में तो कुछ नहीं, कोई नहीं। ओ भाई गाइस फर्स्ट राउंड में भी मैं नहीं कुछ चलो कोई बात नहीं। सो गाइस सब्सक्राइब कर दो चैनल को, सब्सक्राइब कर दो गाइस चैनल को। ये भाई रुकू नाम का बंदा है, बहुत ओपी खेल रहा है। लग रहा था कि फर्स्ट वाली टीम जीत जाएगी। सो गाइस चलो ओ भाई कहाँ गया कर गाइस, किधर से आएगा वो बंदा। 1v1 है गाइस, देखते हैं क्या होता है। सो गाइस बंदा बहुत ओपी खेला लेकिन सामने आ गया बंदा और शायद इसका सत्य हो गया। सो गाइस चलो सॉरी गाइस, पता नहीं क्या हुआ, सिस्टम लैग करने लगा, मतलब मोबाइल ही लैग करने लगा पूरा। सो गाइस हम ओनली अभी भी फीस्ट से ही खेल सकते हैं, फीस्ट के अलावा। ओ भाई सो गाइस ये 2 राउंड मेरे लिए बहुत बकवास हो गए। तो चलो कोई बात नहीं,
फर्स्ट राउंड भी वो लोग जीत गए और सेकंड भी वही लोग शायद जीतेंगे। ओ भाई, लग रहा था कि जीत जाएंगे बट नो, नेवर, नहीं जीत पाए। चलो कोई बात नहीं। सो गाइस अभी हम ये और एक ब्लू वॉल। चलो सो गाइस मोबाइल पता नहीं मेरा हो क्या रहा है गाइस, पता नहीं, बट मोबाइल बहुत मेरा लैग कर रहा है, पता नहीं क्यों, बट मेरा मोबाइल बहुत लैग कर रहा है। अबे यार गाइस शायद मुझे ऊपर देना चाहिए। First blood. सो गाइस बहुत अच्छे बंदे हैं शायद ये लोग। अब मैं जाऊंगा, अब मैं रश करूंगा, अब मैंने कुछ सुनूंगा, अब मैं रश करूंगा। सो गाइस डर लगता है, गूगल भी ज़्यादा नहीं है इसलिए। Double kill. ओ भाई एक किल गाइस, कोई हमको करने नहीं दे रहा है गाइस। ऐसा मत समझना कि मैं नूब हूँ, मैं गाइस अच्छा बंदा हूँ, ये मत समझना कि गाइस मैं नूब हूँ। अगर आपको समझना है तो समझ लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है गाइस, बिकॉज शॉटगन में बहुत दिक्कत हो जाता है, और अगर सामने बहुत प्रो प्लेयर हो तब तो और भी दिक्कत हो जाता है गाइस, समझे। दो गाइस मैं पेड़ का पल कवर लेता हूँ। गाइस देखो देखो सामने देखो, मैं मार नहीं सकता। देखो सामने पूरी स्क्वाड है, अगर अभी मेरे पास एआर की कोई गन होती तो इन सब का खात्मा लिखा रहता गाइस, बट अभी मेरे पास एआर की गन नहीं है, सो मैं अभी कुछ नहीं कर सकता। एक चीज़ कर सकता हूँ, अबे यार First blood. अबे यार ये मोबाइल बहुत लैग कर रहा है। क्या हो रहा है यार, मोबाइल बहुत लैग कर रहा है गाइस मेरा। सो गाइस पता नहीं मेरा मोबाइल गाइस बहुत लैग कर रहा है, मन करता है कि फेंक दूं। पता नहीं गाइस, सैमसंग का मोबाइल है इसलिए शायद। सो गाइस चलो गाइस, साइड बंदे सामने हैं। Double kill. आर्यन, अब मैं बोलूँगा तुम नहीं बोलना, ठीक है? क्योंकि देखो
पता नहीं क्या हुआ, बट गाइज आज के लिए इतना ही. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग. सब्सक्राइब द बेल, subscribe and